Hello, my dear students. Here is part 2 of this chapter. And in first part, we discussed more about weather. But in this part, we are going to have discussion about what is climate, effect of the sun in changing of climate, different climates on earth, and especially we are going to discuss about climatic zones of India. And one interesting assignment I will give you at the last of this video. So let's start. What is climate? So as we discussed in previous video, what is weather? So we discussed that weather is the condition that changes very frequently, that may change within 1 hour, that may change within 1 day or 2 days, 3 days or a month of time. Maybe 2 or 3 months, maximum one year, maximum. But today we are going to discuss about climate, that is not same as weather, it is different. Here we are considering a longer duration. Let's see the definition. The climate of a place can be defined as the prevailing weather conditions of a place for a longer period of time. For example, 20 years or 30 years or 25 years or even more than that. See, weather condition of a place for a long period of time. Here we have to focus on long period of time. Why it is long period of time? Because in weather, it was frequent change. Sometime it is cloudy, sometime it is rainy, sometime it is very hot, sometime it may be cool, but here it is prevailing for a longer duration. So that's why this is climate. And for example, we'll see that in case of Rajasthan, you are hearing that in Rajasthan there is very hot and rainfall is very less. So in toto, Rajasthan can be considered as hot and dry place. Why it is hot and dry place? Because the climatic condition of that Rajasthan is very hot and it remains hot for a longer duration of time, and it's very less rainfall there. Another example we can consider about Kerala. So what happens in Kerala? There is frequent rain and humidity is very high, and even temperature is very hot. So it is hot and wet. Why it is wet? Because it's raining frequently in Kerala. Why hot? Because temperature is high. So the climatic condition will be considered as hot and wet in case of Kerala. So in that way, you can think about our own area, that what kind of climatic condition will be, and in which condition, climatic belt, we are surviving. So this is the question for you. Now I am moving forward, that what is the effect of sun? Surya kis tarike se hamare climate ko prabhavit karta hai, kis tarike se sun jo hai wo responsible hai climate ko change karne mein. To aapko pata hai, the angle at which sunlight strike the earth varies by location, time, etc. due to earth's orbit around the sun and its rotation around its tilted axis, you know, 23.5 degree. Kya hai ye? Ye wo angle hai jis pe earth jo hai wo tilt hai, jhuki hui hai. Aur जिसकी वजह से आपको ये भी पता है कि जो सन रेज होती हैं कहीं पे स्लैंटिंग हैं और कहीं पे डायरेक्ट हैं. जहाँ पे ये स्लैंटिंग हैं वहाँ पर जो इफ़ेक्ट ऑफ सन है, जो सन रेज का इफ़ेक्ट है, हीटिंग इफ़ेक्ट, यू नो लाइट इज़ हैविंग हीटिंग इफ़ेक्ट. तो जहाँ पे ये सीधा पड़ती हैं, जहाँ पे ये सन रेज सीधी पड़ती हैं वहाँ के स्थान को ये ज़्यादा गर्म करती हैं. जहाँ पर ये स्लैंटिंग हो जाती हैं, तिरछी हो जाती हैं, वहाँ इनको थोड़ा लॉन्गर एरिया, लॉन्गर पाथ को कवर करना पड़ता है, दूर तक जाना होता है, और ये डायरेक्ट इफ़ेक्ट नहीं देती. तो वहाँ पे इनकी हीट भी जो होती है वो कम जनरेट होती है, जिसकी वजह से वहाँ के
टेम्परेचर में थोड़ा कम बदलाव होता है। अभी आपको मैं इमेज दिखा के, फिगर दिखा के समझाऊंगा। यहाँ आप देख सकते हैं कि बहुत ही क्लियरली यहाँ पे दिखाया गया है कि अलग अलग जगहों पे, जैसे अगर आप पोल की बात करते हैं तो यहाँ देखिए क्या सनरेज कैसे आ रही हैं। यहाँ मान लीजिए ये सन है, ये सन है, यहाँ से सनरेज चली और यहाँ कहाँ पे, पोल पे साइड में, ये नॉर्थ पोल और यहाँ आपने साउथ पोल देखा यहाँ पे। तो यहाँ पे क्या है, ये स्लैंटिंग है। लेकिन आप सीधे जब बात करते हैं यहाँ पे इक्वेटर्स की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको सीधी रेज दिखाई पड़ती हैं। तो सन से जब सीधी रेज चली तो आपने देखा कि यहाँ पे इनको लॉन्गर पाथ ट्रेवल करना पड़ रहा है। थोड़ा फिर से हम इसको देखते हैं कि अगर आप कंपेयर करेंगे पाथ को, लंबाई को पोल से इक्वेटर की तरफ, तो आप देखिए ये जो एरिया है यहाँ पे हीट ज़्यादा, क्योंकि यहाँ पे सीधी सनरेज पड़ रही हैं और यहाँ हीटिंग इफेक्ट ज़्यादा होगा। और ये जो एरिया है, इस एरिया में जो सनरेज हैं वो स्लैंटिंग हैं, सीधी नहीं पड़ रही हैं, तिरछी पड़ रही हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे क्या है, 23.5। तो ये कंडीशन है जिसकी वजह से जो सन है वो अलग अलग जगह को अलग अलग तरीके से हीट करता है। और यही रीज़न है कि जैसे जैसे आप इक्वेटर से पोल की तरफ बढ़ते हैं या पोल से इक्वेटर की तरफ आते हैं, आपको अलग अलग क्लाइमेटिक बेल्ट या क्लाइमेटिक जोन या क्लाइमेट जोन मिलता है। इस तरीके से आप कह सकते हैं कि सन इज़ हैविंग इफेक्ट टू चेंज द क्लाइमेट, ओके, बिकॉज ऑफ पोजिशनिंग एंड रोटेशन ऑफ द अर्थ। अगर हम टोटल अर्थ के क्लाइमेट को देखें तो वी कैन डिवाइड क्लाइमेट ऑफ द अर्थ इंटू ट्रॉपिकल, ड्राई, टेम्परेट, कॉन्टिनेंटल एंड पोलर। और कहाँ से ऐसे ये डिवीज़न कहाँ से शुरू होता है, ये आपका है इक्वेटर। इससे आप यहाँ पढ़ेंगे तो आपको चेंज दिखाई देगा, इस तरफ आएंगे तो भी आपको चेंज दिखाई पड़ेगा। जब जिस तरफ बढ़ते जाएंगे आपको उस तरीके के जो क्लाइमेटिक कंडीशन या क्लाइमेटिक बेल्ट मिलते जाएंगे। आपको अल्टीट्यूड और लेटिट्यूड के बारे में बताया गया है। जब आप अर्थ से मतलब इक्वेटर से पोल्स की तरफ जब दूरी की बात करते हैं तो दैट इज़ कंसिडर्ड एज लेटिट्यूड। और जब आप अर्थ से ऊंचाई की तरफ बात करते हैं, जैसे पहाड़ों के ऊपर जाने की बात करते हैं, दैट इज़ अल्टीट्यूड। ये मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि ये आपको आगे काम आने वाला है। आपने जियोग्राफी में पढ़ा भी होगा, एक बार फिर से देख लेंगे इसको क्योंकि उसका यूज़ है। तो नाउ वी विल डिस्कस अबाउट क्लाइमेट जोन ऑफ इंडिया। सो देयर आर फोर मेजर टाइप ऑफ क्लाइमेट जोन इन इंडिया। फर्स्ट वन इज़ अल्पाइन जोन, सेकेंड वन इज़ सब ट्रॉपिकल जोन, थर्ड वन इज़ ट्रॉपिकल जोन एंड फोर्थ वन इज़ एरिड जोन। एंड ट्रॉपिकल जोन इज़ फर्दर डिवाइडेड इंटू टू, ट्रॉपिकल वेट जोन एंड ट्रॉपिकल ड्राई जोन। अब हम देखते हैं वन बाय वन अल्पाइन जोन। इसमें आप इमेज के माध्यम से भी देख सकते हैं कि अलग अलग जो कलर्स दिए गए हैं उसमें बताया गया है कि कौन कौन से रीज़न हैं जहाँ पे इंडिया में, जहाँ पे अलग अलग क्लाइमेटिक बेल्ट हैं। और वहाँ जैसा ही क्लाइमेटिक जोन होगा वहाँ की वेजिटेशन भी, वहाँ पे वैसे ही लोग रहेंगे, वहाँ उस तरीके के पौधे उगेंगे, वहाँ उस तरीके का लोगों का खान पान होगा। सो इट इज़ टोटली डिपेंड ऑन द क्लाइमेटिक जोन, ओके। तो देखते हैं हम, फर्स्ट वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट अल्पाइन जोन। तो अल्पाइन जोन कैन बी एक्सपीरियंस्ड एट हाई एल्टीट्यूड ऑफ द हिमालयाज। एल्टीट्यूड आपको मैंने बताया, यहाँ पे ये समझने वाली चीज़ है अल्टीट्यूड। ये हमने बात की ऊंचाई की, कहाँ पे, हिमालयाज। जब हिमालय पे ऊपर की तरफ हम बढ़ते हैं, उसके
पास जाके जब हम ऊपर की तरफ बढ़ते हैं दैट इज अल्टीट्यूड. ओके, इट इज कवर्ड विथ स्नो थ्रू आउट द ईयर. अल्पाइन जोन इज अ टाइप ऑफ नेचुरल रीजन दैट डज नॉट कंटेन ट्रीज बिकॉज इट इज एट हाई एल्टीट्यूड विच इज टू कोल्ड एंड विंडी टू सपोर्ट ट्री ग्रोथ. क्यों क्यों वहाँ पे बड़े पौधे नहीं होते? क्योंकि वहाँ बहुत ठंड है और हवाएं हमेशा तेज चलती रहती हैं. ठंड की वजह से आपको मैंने पहले से बताया कि कोई भी वेजिटेशन हो, कहीं भी किसी भी तरीके का वेजिटेशन पाया जाए, वहाँ के फ्लोरा और फाउना वो पूरी तरीके से इस बात पर डिपेंड करते हैं कि वहाँ का क्लाइमेटिक जोन क्या है, वहाँ कितनी ठंड है, कितनी गर्मी है, कितनी बारिश होती है, कैसी हवा है, धीरे है या तेज़ चलती रहती है. ये सारी चीज़ें डिसाइड करती हैं कि वहाँ किस तरीके का वेजिटेशन होगा, किस तरीके के वहाँ पे जानवर पाए जाएंगे. तो वहाँ पे कहाँ की बात कर रहे हैं, अल्पाइन जोन में की बात कर रहे हैं, वहाँ पर कोल्ड क्लाइमेट है और हवाएं हमेशा तेज़ चलती हैं. तो जब बड़े बड़े ट्रीज़ होंगे और तेज़ हवा चलेगी तो उसके टूटने के डर होते हैं. जैसे हमारे यहाँ आंधी आती है तो आप देखेंगे बड़े पेड़ जल्दी गिरते हैं. तो इसलिए वहाँ पे हमेशा होने की ऐसा होने की वजह से वहाँ पे एडाप्टेशन हो गया है पौधों में कि यहाँ पे ट्री नहीं, वहाँ पे हर्ब्स और श्रब्स मिलती हैं आपको, ऐसा नहीं. और जहाँ थ्रू आउट द ईयर डिपोजिशन ऑफ स्नो इज़ देयर, देयर यू विल नॉट गेट, देयर यू कैन से देयर इज़ जीरो वेजिटेशन. यू कैन से लाइक दिस कि देयर इज़ जीरो वेजिटेशन बिकॉज इट इज़ नेग्लिजिबल. तो कौन कौन से ऐसी जगह हैं इंडिया में जिस पे अल्पाइन जोन है जहाँ पर? तो जम्मू एंड कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम एंड अरुणाचल प्रदेश, ये अल्पाइन जोन है कहाँ के? इंडिया के. अब कुछ देखते हैं कि किस तरीके का कैसी कंडीशन होगी अल्पाइन जोन्स में. जब आप पूरी तरीके से प्योर अल्पाइन जोन को देखेंगे तो आप जैसे जहाँ पे यहाँ इसमें देखिए, ओनली यू कैन सी दैट स्नो इज देयर, नो प्लांट्स, नो ट्रीज, नथिंग. बट हियर यू कैन सी वेराइटी ऑफ फ्लावर्स आर देयर, हियर ऑल्सो इन वैली रीजन फ्लावर्स आर देयर. जब इस इमेज को आप देखेंगे इसमें तो आपको यहाँ पर किनारे कुछ पेड़ दिखाई दे रहे हैं, तो यहाँ से चीज़ें शुरू होती दिखाई. तो जिस तरीके से 100% अल्पाइन जोन आते जाएंगे उस तरीके से आपको स्नो डिपोजिशन मिलेगा. वहाँ पे आपको वेजिटेशन नील मिलेगी या नियरली जीरो यू कैन से. तो ये हुआ हमारा क्लाइमेटिक जोन जिसमें स्पेशली अल्पाइन जोन ऑफ इंडिया. अब हम आगे बढ़ेंगे कि सब ट्रॉपिकल जोन आर द रीजन ऑफ द अर्थ बॉर्डरिंग ऑन ट्रॉपिक्स जस्ट नॉर्थ टू द ट्रॉपिक ऑफ कैंसर आर जस्ट साउथ ऑफ द ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन. क्या है भाई, क्या है ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन? दीज आर इमेजिनरी लाइन्स. आपको पता है अपने जियोग्राफी में पढ़ा है, इसकी वजह से हमने क्या किया, अर्थ को अलग अलग भागों में डिवाइड किया हुआ है. तो इन पे हमको क्या होती है, थोड़ी सी स्टडी करने में आसानी हो जाती है. तो इन सब ट्रॉपिकल जोन समर्स आर हॉट एंड वेट, विंटर्स आर कोल्ड एंड ड्राई, रेनफॉल इज क्वाइट कॉमन. देखिए, अगर गर्मी होगी तो बहुत ज़्यादा होती है, ठंड भी हो तो वो भी ज़्यादा होती है, रेनफॉल कॉमन है क्योंकि वहाँ पे रेनफॉल होती है. जैसे हमारा एरिया, तो हमारा एरिया सब ट्रॉपिकल जोन आर पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, ओडिशा, बिहार, वेस्ट बंगाल, मध्य प्रदेश. तो ये हमारा जो एरिया है ये सब ट्रॉपिकल जोन है. हमारे यहाँ गर्मी भी होती है, हमारे यहाँ ठंड भी पड़ती है, हमारे यहाँ बारिश भी होती है. तो इन वन सेंस वी कैन से वी आर द लकीस्ट वन. एक ही जगह रहते हुए हमने अलग अलग तरीके के मौसम का मज़ा लिया है. ये हमारे लिए एक स्पेशल गिफ्ट है. किसका? नेचर का, जिसने हमें ये स्पेशल गिफ्ट दिया है कि आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं. देयर आर मेनी कंट्रीज इन द वर्ल्ड, देयर यू विल फील दैट ऑलवेज इट इज़ हॉट और ऑलवेज इट इज़ वेरी कोल्ड. बट इन इंडिया वी आर हैविंग वेराइटी ऑफ जोन्स एंड इन वन कंट्री वी कैन इन्जॉय सो मैनी वेदर्स एंड सो मैनी सीजन्स आर देयर. तो इन वन सेंस वी आर वेरी मच लकी अबाउट having this kind of vegetation at one place in our country. So आप देखिए कि ट्रॉपिकल जोन यहाँ वहाँ, आप इस पिक्चर में आपको देखेंगे कि हमारे आसपास जैसे जो वेजिटेशन है वो आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देता है.
तो आप कंपेयर कर सकते हैं कि हमारे आसपास का जो वेजिटेशन है इन वेजिटेशन से मैच कर रहा है कि नहीं। ये सारे जो हमने स्टेट्स आपको इसमें प्रीवियस स्लाइड में बताया, ये सारे स्टेट्स को देखेंगे तो यही वेजिटेशन जो आपको यहाँ इमेज में दिख रहा है यही मिलेगा। अब हम बात करते हैं एरिड जोन। दिस इज द जोन कैरेक्टराइज बाई हाई टेम्परेचर एंड लो रेनफॉल। यहाँ पर एक तरीके से आप बोल सकते हैं कि ये थोड़ा सूखा वाला ड्रॉट एरिया है, क्योंकि यहाँ पे टेम्परेचर हाई होता है और रेनफॉल लो होगी। जब रेनफॉल लो होगी तो स्वाभाविक है कि सूखा होगा। तो एरिड जोन लाइज इन राजस्थान, गुजरात, पंजाब, सम पार्ट्स ऑफ हरियाणा, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका एंड महाराष्ट्र। तो यहाँ जो कुछ कुछ ऐसे हैं जो कि टोटली मोस्ट ऑफ द प्लेसेस आर एरिड जोन, और कुछ ऐसे हैं कि जो थोड़ा ट्रांजिशन फेज में, जैसे कि कुछ जगहों पे सब ट्रॉपिकल रीजन है और कुछ ऐसे, तो आपको अलग अलग। और कभी कभी आपको इस एरिया में जो टेम्परेचर होगा हो सकता है कि वो 50 डिग्री को टच कर जाए। तो इसलिए जो ओवरऑल कंडीशन आपको दिखती है वहाँ पे कुछ इस तरीके से दिखती है। आपको ऐसा बंजर जैसा कुछ दिखाई देता है। अगर वेजिटेशन होती भी है तो आपको पता है राजस्थान में मोस्टली ऐसे पौधे उगते हैं जो कि जिसमें स्पाइंस होते हैं, थॉर्न्स होते हैं, और जिसकी वजह से उनका जो रूट्स जो होती हैं काफ़ी दूर तक, काफ़ी नीचे तक जाती हैं इन सर्च ऑफ वाटर। और आपको बुशी अपीयरेंस की चीज़ें दिखेंगी, आपको दिख रहा है, और बहुत सारे ककड़ी मतलब पथरीली ज़मीन और बंजर सी ज़मीन। लेकिन हर एक जोन की, जितने भी जोन है हमारे इंडिया में, हर एक जोन का एक अलग महत्व है अपना। सारे जोन्स की जो वेजिटेशन है वो अलग अलग हैं, और सारे जोन्स में रहने वाले लोग अलग अलग हैं। बट थिंक अबाउट द ह्यूज गिफ्ट दैट इज गिवन बाई मदर अर्थ और स्पेशली नेचर टू इंडिया। वी आर हैविंग वेराइटी ऑफ जोन, वी आर हैविंग वेराइटी ऑफ वेजिटेशन, इन दैट वे वी आर हैविंग वेराइटी ऑफ फूड हैबिट्स इन वन कंट्री। तो वी नीड टू थैंक द नेचर कि आपने हमें एक ही जगह पे इतनी सारी चीज़ें दी हुई हैं एंड वी आर इन्जॉइंग। सपोज जब हमें गर्मी होती है तो हम कहाँ जाते हैं, जम्मू कश्मीर चले जाते हैं, ऊटी चले जाते हैं, और जब भी कोई ऐसी कोई हिल स्टेशन पे चले जाते हैं हिमाचल प्रदेश में, कुल्लू मनाली। तो बहुत सारी जगह हैं जो कि हम इंडिया में बिना बाहर गए हुए इंजॉय कर सकते हैं। और जब वहाँ के लोगों को थोड़ा इधर उधर होता है कि नहीं बहुत ज़्यादा ठंड हो रही है, लेह लद्दाख की बात करें, तो वो हमारी तरफ आके एंजॉय कर सकते हैं। तो ऐसा होता है हमारे पास साथ। तो इट इज़ वेरी गुड ना कि हम इंडिया में ही हैं, कहीं बाहर नहीं गए, और हमने अपने क्लाइमेटिक जोन का खूब अच्छे से फ़ायदा उठाया। तो ये हुआ हमारा पार्ट टू, इस तरीके से कंप्लीट हो गया। अब हम देखेंगे कि क्या करना है आपको। तो आपको एज़ यूज़ुअल नोट्स बनाने हैं और सोचना है कि वाई, आपको मैंने इनडायरेक्टली आंसर भी दे दिया है कि वाई इंडिया इज़ हैविंग मेनी क्लाइमेटिक जोन। तो ये आपको आपको अपने वर्ड में ये लिख के देना है, और होप यू विल डू इट, एंड दीज आर द रिसोर्सेज, एंड थैंक यू।